हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय इलेक्ट्रॉनिक चैनल। दोस्तों आज माइक्रोमैक्स का 20 इंच एलईडी टीवी लेके आया हूँ, जिसका मॉडल नंबर है 20E8100HD। इस टीवी में ऑडियो प्रॉब्लम है, ऑडियो के साथ साथ नॉइज़ भी आ रहा है। और इस प्रॉब्लम में जो कॉम्बो बोर्ड है, कॉम्बो बोर्ड में ज़्यादातर ऑडियो एम्पलीफायर ऐसे ही ख़राब हो जाता है। पीसीबी का मॉडल नंबर देख लीजिए, TP.VST59.PB819। इस टाइप पीसीबी में ये प्रॉब्लम कभी कभी आ जाता है। अभी ये जो एम्पलीफायर आईसी है ये निकाल लेंगे, पहले निकालने के बाद बाकी प्रोसेस देखेंगे और लगाने का जो सिंपल प्रोसेस है वो हम बताएंगे आप लोगों को। और जो एक्स्ट्रा मॉड्यूल लगाएंगे, एम्पलीफायर मॉड्यूल लगाएंगे, ये मॉड्यूल है देखिए, ये मैक्सिमम 1 to 15 वाट होगा पर स्पीकर आउटपुट, उससे ज़्यादा नहीं होगा। ये जो मॉड्यूल है इसमें इनपुट सप्लाई 5 वोल्ट है और दो आउटपुट स्पीकर आउटपुट दो कनेक्शन है और एक ऑडियो इनपुट कनेक्शन है। बीच में ग्राउंड है और राइट लेफ्ट दो ऑडियो इनपुट कनेक्शन है। अभी देखिए आईसी मेन पीसीबी से निकाल लेता हूँ। मैं ओपन कर दिया, उस स्किप कर दिया, निकालने का जो टाइम है वो बच गया। और ये जो आईसी है H1099 है, एक्चुअल नंबर तो OV6220VP यही है, लेकिन ये आईसी का जो डाटा शीट है मैं गूगल में सर्च किया लेकिन मिला नहीं। डाटा शीट मिल जाने से एम्पलीफायर मॉड्यूल लगाने के लिए थोड़ा आसान हो जाता। अभी नहीं है तो कोई बात नहीं। अभी देखते हैं इसमें पावर सप्लाई कहाँ से देंगे। 5 वोल्ट स्टैंड बाय रिलीज़ कर दिया। ये सॉकेट में अभी तो देखते हैं, इसमें 12 वोल्ट आ रहा है और ये कॉइल पे 5 वोल्ट आ रहा है। और कॉइल के साथ जो कैपेसिटर लगा हुआ है, इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर, ये कैपेसिटर 5 वोल्ट फिल्टरिंग के लिए दिया हुआ है। इस कैपेसिटर में 5 वोल्ट के लिए जो सप्लाई है कनेक्शन कर दिया, इसमें कैपेसिटर में बोर्ड के लिए कनेक्शन दे दिया। और अभी ये जो शार्प कनेक्शन देख रहे हैं ये स्पीकर आउट के लिए है, ऑडियो आउट के लिए, मतलब यहाँ से ऑडियो आउट होगा एम्पलीफायर सर्किट से। इसको सर्किट में ही कनेक्ट कर देंगे, स्पीकर में डायरेक्ट नहीं देंगे। ये जो शार्प कॉइल है आउटपुट सॉकेट के साथ साथ कंटिन्यूटी बता रहा है। एक बार ट्रेस करके देखेंगे, इसके साथ भी कंटिन्यूटी आ रहा है। देखिए इसके साथ भी कंटिन्यूटी बता रहा है। और लास्ट देखिए यहाँ पे कनेक्ट कर लिया, जो कॉइल है सारो कॉइल पे सारो आउटपुट कनेक्शन जोड़ लिया हूँ, ये डायरेक्ट सॉकेट तक पहुँच जाएगा। और अभी इसमें बाकी रह गया ऑडियो सिग्नल आउटपुट जो है मेन आईसी से यहाँ तक आएगा, मतलब एम्पलीफायर आईसी तक आया था। ये कनेक्शन करना पड़ेगा, उससे पहले वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। सिर्फ अभी ग्राउंड कनेक्शन कर लेता हूँ। ये रेड वायर है, रेड कलर का है लेकिन ग्राउंड का है। अभी वोल्टेज माप के एक बार देख लेते हैं। आईसी का ये वाला साइड 1 नंबर पिन है, 1 नंबर पिन से वोल्टेज ट्रेस करके देखेंगे। एक बार वोल्टेज देख लेना चाहिए। मैं स्टैंड बाय रिलीज़ करके रखा हूँ पीसीबी को, मतलब जो मैक्सिमम वोल्टेज होगा वो पिन याद रखना है आपको। और उस पिन पे देखते जाइए, मालूम पड़ जाएगा। इसमें 7 नंबर पिन पे 12.26 बता रहा है, ये मैक्सिमम वोल्टेज है। और बाकी देखते रहिए। इसमें बाकी पिनों में इतना ज़्यादा वोल्टेज नहीं है, 1 वोल्ट। इसमें लास्ट 15, 16 ये दोनों पिन में 12 वोल्ट बता रहा है, 17 में थोड़ा कम बता रहा है, 2.69 ऐसे आ रहा है। जो लो वोल्टेज होगा, मतलब जहाँ पे वोल्टेज नहीं रहेगा, ग्राउंड छोड़ के उस पिन पे आपको ये ऑडियो इनपुट सिग्नल ट्रेस करना है, मतलब लगा के। बट देखने से मालूम पड़ ही जाएगा। और लास्ट में जो 27, 28 है पिन, इसमें 12 वोल्ट बता रहा है, ये ऑडियो इनपुट है। अभी मैं HDMI केबल से ऑडियो सिग्नल इनपुट कर दिया हूँ। ऑडियो आउटपुट
पिन ढूंढने के लिए मेरा प्रोसेस यही है। देखिए, इस प्रोसेस से ही मैं काम करता हूँ। इसको अंदर फंसा लूँगा, मतलब जो मीटर केबल है, ये ऑडियो सिग्नल आ रहा है, साउंड इसमें एम्पलीफायर है, वॉल्यूम का बात है ही नहीं। रिमोट से बढ़ा लेता हूँ। रिमोट पे मैक्सिमम वॉल्यूम रखना है आपको, और रख के जो लो वोल्टेज पिन है उसमें सेट करना है। जो 12 वोल्ट बता रहा है, 3.3 बता रहा है, मतलब 2.69 आ रहा था, उसमें सेट नहीं कर टच नहीं करना है, क्योंकि जो एम्पलीफायर पिछली ये ख़राब हो सकता है। इसमें देखिए 12 नंबर पिन, और स्टार्टिंग पे 3 नंबर पिन पे शो कर रहा है, और इसमें इस साइड से 3 नंबर, मतलब 12 नंबर पिन, 3 नंबर और 12 नंबर पिन ऑडियो इनपुट सिग्नल आ रहा है, इसमें कनेक्ट कर दिया। अभी कनेक्शन हो गया प्रॉपर, ऑडियो सिग्नल इनपुट दे दिया हूँ। एक बार वॉल्यूम बढ़ा के देखते हैं। देखिए साउंड आ गया है। म्यूट से देखेंगे म्यूट काम कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। देखिए म्यूट भी प्रॉपर काम कर रहा है।